हाय एवरीवन। गाइस, आप ये तो जानते हैं कफ सिरप लेने से खांसी ठीक हो जाती है, लेकिन क्या आप ये जानते हैं ज़्यादा मात्रा में कफ सिरप लेने से क्या होता है? तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी ज़्यादा मात्रा में कफ सिरप लेने से क्या होता है। WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत के 4 कफ और कोल्ड सिरप को लेके अलर्ट जारी किया है। उसने ये बताया है कि ये कफ सिरप घातक केमिकल से दूषित और घटिया क्वालिटी के हैं। जिन 4 कफ सिरप को लेके WHO ने अलर्ट जारी किया है वे कफ सिरप हरियाणा के मेडन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड कंपनी के बनाए हुए हैं। WHO ने इन कफ सिरप को लेके ये भी बताया है कि गाम्बिया में हुई 66 बच्चों की मौत के लिए भी यही कफ सिरप जिम्मेदार है। भले ही WHO ने मेडन फार्मास्यूटिकल्स के सिरप को लेके अलर्ट जारी किया हो, लेकिन सच तो ये है कि कफ सिरप चाहे कोई भी हो, अगर आप उसे ज़्यादा मात्रा में लेते हैं तो उसके कई तरह के साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। कफ सिरप को ज़्यादा मात्रा में लेने की गलती इंडिया में बहुत सारे लोग करते हैं। तो मैं आपको ये बताऊंगी अब कि कफ सिरप को अगर आप ज़्यादा मात्रा में लेते हैं तो उसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट आते हैं। नंबर 1, वीक मेमोरी पावर, आपकी याददाश्त क्षमता को कमज़ोर करता है कफ सिरप। नंबर 2, इफेक्ट ऑफ लंग फंक्शन, आपके फेफड़ों की कार्य क्षमता पर प्रभाव डालता है। नंबर 3, इंक्रीज बाइल इन बॉडी, यानी कि आपके शरीर में पित्त को बढ़ा देता है। अब पहले वाले साइड इफेक्ट की बात कर लेते हैं। वीक मेमोरी पावर, यानी कि कफ सिरप आपकी याददाश्त को कमज़ोर करता है। समझिए कैसे। कफ सिरप में ज़्यादातर जो कफ सिरप होते हैं ना उसमें कोडीन होता है। तो जब व्यक्ति इसको ज़्यादा मात्रा में लेता है तो पहले तो उसको नशा होता है, उसके बाद क्या होता है कि धीरे धीरे उसकी मेमोरी पावर, याददाश्त क्षमता कमज़ोर हो जाती है। इसके अलावा ज़्यादा कफ सिरप लेने से नींद भी ज़्यादा आती है। इंडिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि सोने के लिए भी कफ सिरप का इस्तेमाल करते हैं, उन्हें बगैर कफ सिरप लिए नींद ही नहीं आती है। दूसरा, इफेक्ट ऑफ लंग फंक्शन, यानी कि कफ सिरप आपके फेफड़ों की कार्य क्षमता पर प्रभाव डालता है। कुछ कफ सिरप में अल्कोहल का यूज होता है, तो जब आप उन कफ सिरप को ज़्यादा मात्रा में लेते हैं तो उसकी वजह से क्या होता है ना कि आपके फेफड़ों के फैलने और सिकुड़ने की क्षमता पर प्रभाव पड़ता है। ये कफ सिरप आपके शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि आपके फेफड़ों में कार्बन डाइऑक्साइड को बढ़ा देते हैं और ऑक्सीजन को कम कर देते हैं, जिसकी वजह से आपको उल्टी, चिड़चिड़ापन, घबराहट, सिर दर्द, चक्कर आना, इन सारी समस्याओं को फेस करना पड़ता है। नंबर 3, इंक्रीज बाइल इन बॉडी, यानी कि कफ सिरप जो है वो पित्त को आपके शरीर में बढ़ा देते हैं। समझिए कैसे। जब आप कफ सिरप को ज़्यादा मात्रा में लेते हैं ना तो क्या होता है कि ये आपके शरीर में पित्त को बढ़ा देते हैं। उसके बाद आपके आँखों, तलवों, हथेली में से गर्मी निकलने लगती है। इसके अलावा यही कफ सिरप आपके डाइजेस्टिव सिस्टम, यानी कि पाचन तंत्र को भी खराब कर देते हैं। कफ सिरप को खुद से ज़्यादा मात्रा में लेने की गलती बिल्कुल भी ना करें। कफ सिरप नशा करने के लिए नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ आपकी डिजीज़, यानी कि आपकी खांसी को ट्रीट करने के लिए होता है। तो कफ सिरप को कफ सिरप के जैसे लें, ना कि उसको शराब के जैसे लेने की गलती करें। कोशिश ये की जाए कि आपको डॉक्टर ने जितनी डोज प्रिस्क्राइब करी है कफ सिरप की उतनी मात्रा में ही कफ सिरप लिए जाएं। वीडियो अगर पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और हाँ, अगर आप ये वीडियो मेरे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा।